वेलकम टू माई चैनल इकराम ए टू जी। अस्सलाम वालेकुम। मैं इकरामुल्लाह आपसे मुखातब हूँ और आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल इकराम ए टू जी पर। आज के वीडियो का मौजू है फटकरी से खांसी का इलाज। फटकरी जिसे इंग्लिश में एलम कहते हैं। एलम इज ए नेचुरल एंटीबायोटिक, कुदरत का अनमोल तोहफा। कुदरती तौर पर जरासीम, बैक्टीरिया और वायरस को ख़त्म करने की बहुत ज़्यादा सलाहियत रखता है। फटकरी 20 तिब्बी फ़वाइद हैं। अपनी खूबियों की वजह से मेडिसिन बनाने वाली कंपनियाँ इसे अपने मेडिसिन में और कॉस्मेटिक बनाने वाली कंपनियाँ इसे कॉस्मेटिक में अरसा दराज से इस्तेमाल कर रही हैं। फटकरी जो कि अक्सर घरों में पाई जाती है और पंसार की दुकान से भी आसानी से दस्तयाब है। फटकरी का एक छोटा सा टुकड़ा वजन तकरीबन 1 ग्राम कमोबेश यानी एक मकई के छोटे दाने के बराबर 500 ml नीम गर्म पानी यानी 2 गिलास नीम गर्म पानी में इसे डालकर इसे हल कर लें। ये नमक के मानंद जल्द हल हो जाता है। इस नीम गर्म पानी से गरारे करें। सेहत के हवाले से आपको खुशगवार तब्दीली महसूस होगी। ये पानी ना सिर्फ आपको खांसी से आपके गले को आराम देगा बल्कि मुंह में से बैक्टीरिया, वायरस, जरासीम और मुंह से आने वाली बदबू को भी ख़त्म कर देगा। ये पानी थोड़ा सा बचाकर चुल्लू में लेकर बजरिया नाक ज़ोरदार तरीके से खींचे ताकि ये पानी आपके हलक तक पहुँचे। नाक और हलक के तमाम जरासीमों को ख़ात्मा कर देगा। ये अमल दिन में किसी वक्त भी आप कर सकते हैं मगर रात को सोने से कबल लाजमी करना है आपने। ये इलाज ज़्यादा से ज़्यादा 3 यौम का है। हिफ्ज़ मा तक़द्दम फॉर सेफ्टी प्रिकॉशन इसे आप जारी भी रख सकते हैं। बिलखुसूस सुबह घर से निकलते हुए या बाहर जाते हुए आपने ये अमल करना है और रात को सोते हुए लाजमी ये करके सोना है। इस अमल से आप बहुत सारे मूजी, वायरस, जरासीम और बैक्टीरिया से महफूज रहेंगे। आपकी तनकीद मेरी सलाह। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने प्यारों में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनमें से भी किसी का फ़ायदा हो सके। ये अमल मेरे लिए हौसला अफजाई है। आपको मैं अपनी दुआओं में याद रखता हूँ और आप भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। दुआओं का तलबगार। आइंदा वीडियो तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।